चिंटू एक गरीब पिल्ला जिसका दोस्त हमेशा उसका मजाक उड़ाते थे। वह रोज बाजार में फल बेचता, घर जाकर खुद ही खाना बनाता क्योंकि उसके पास कोई नहीं था। एक रात तारों को देखते हुए उसने फैसला किया, अब वाह बड़ा बनेगा। हमें फल बेचने का काम और मेहनत से किया, नई तरकीब। उसका बिजनेस बढ़िया लगा, उसकी खुद की बड़ी दुकान थी और वही दोस्त जो पहले हंसते थे अब इज्जत से उसके ग्राहक बने थे। चिंटू ने साबित कर दिया